रेड क्रैब नाम का समुद्री केकड़ा एकमात्र ऐसा जीव है जो कि 1 लाख से भी ज्यादा बच्चों को जन्म देता है, लेकिन भूख लगने पर रेड क्रैब अपने ही बच्चों को खा लेता है क्योंकि उसे लगता है कि यही मेरा खाना है। फैक्ट नंबर 2, शार्क 1 से ज्यादा बच्चों को जन्म दे सकती है, लेकिन उसके बच्चे इतने खतरनाक होते हैं कि वो अपने ही भाइयों को मार डालते हैं, वो भी अपनी माँ के पेट के अंदर, और जिंदा बचने वाला बच्चा ही जन्म लेता है। फैक्ट नंबर 3, घोड़े के बच्चे इतने एक्टिव होते हैं कि जन्म लेने के कुछ देर बाद ही दौड़ना शुरू कर देते हैं। फैक्ट नंबर 4, हर साल लोग सांपों से ज्यादा मधुमक्खियों के हमले से अपनी जान गंवा देते हैं। वैसे क्या आपको कभी मधुमक्खी ने काटा है? कमेंट करके जरूर बताना।